A very good morning to all of you. Today we are going to study about accountancy. This is the first class that you are attending for the subject of accountancy. So first of all, welcome to you to the commerce group, and thanks for choosing commerce. This is the base for you and foundation for you. Even before we start with accountancy, let's talk about what is commerce, what is this stream about, what subjects you are going to deal in, and how each of the subject is different from each other, plus they are interrelated to each other. While you will be doing the theory, you will be doing the practical as well. Commerce is generally the study about business in various terms. If I talk about the theory, you will be covering up in the business studies, in the economics at a micro and a macro level. And if I talk about how to do it practically, then accounting is the subject. Accounting is actually the process of recording all the transactions a business goes through. So let me tell you what is a business first of all. Business comes from the word being busy. Something that keeps you busy. Now, don't say that we play PUBG and we are very busy playing it. No, it's not a business then. It starts from the word busy, but it generally means which keeps you busy in doing something productive and keeps you getting money in return. As you have seen, businessmen, they work day and night, 24/7, and they earn a lot of money. They don't get any off because they're working for themselves. So it is practically impossible for a human brain to record or memorize all the transactions of a business. If I tell you, you're doing some business and there are so many ways money is going out. Paise kharch ho rahe hain. And there are so many ways money are getting inside the business. Maybe in the form of some interest income. Maybe kahin se aapko rent ka paisa mil raha hai. Kahin se aapne FD karwa rakhi thi to aapko interest mil raha hai. Ya phir aapne jo cheez bechi usko bech ke aapka paisa mil raha hai. So I'm talking about the financial transactions only. The financial transactions jinko main paise ke form mein convert kar sakti hoon, wo sari cheeze बहुत ही मुश्किल से मैं मेमोराइज कर सकती हूँ. आई कैन नॉट टेल कि 5 जनवरी को क्लर्क ने 20 रुपीज लिए थे मुझसे और वो पेटी कैश का खर्चा है. सो आई कैन नॉट रिमेंबर. सो टू रिप्लेस अ ह्यूमन मेमोरी वी यूज़ द हेल्प ऑफ अकाउंटिंग. सो अकाउंटिंग इज़ अ वेरी सिस्टमैटिक प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग ऑल द ट्रांजैक्शंस. एंड सिंस हर एक सब्जेक्ट का अपना एक वोकैबुलरी होता है, अपने एक प्रिंसिपल्स होते हैं. सो सिमिलर वेज वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट अकाउंटिंग ऑल्सो. स्टूडेंट्स, दिस इज द बुक दैट यू विल बी स्टडिंग अबाउट. सो वी विल बी रिकमेंडिंग बुक फ्रॉम टी एस करीवाल. And the book name, you have to be very careful about the book name. It says Double Entry Bookkeeping with Financial Accounting in it. So most of the things you are getting from the cover page only that you are going to study further. Ek aap padhenge double entry kya hoti hai. Second, you will study bookkeeping kya hoti hai. Because at class 11th, you will be doing the basics. And in class 12th, you will be going in specialization. So, abhi jo hamara stage hai, wo bookkeeping ka hai. Right? And hum kis cheez ki accounting kare? Financial accounting. So, this is also one of the topic that we'll cover, a very small topic in chapter number 1 that covers ki kitni tarah ki accounting hoti hai. We can do financial accounting, we can do management accounting, we can do cost accounting. There are different types of accounting. Jab further, if you choose BCom honors or BCom, you will be getting those subjects and you will be going in detail, and it is very much easy and fun to see the same thing from different perspective.
सबसे इंटरेस्टिंग बात होती है कॉमर्स में, हो तो ट्रेड रहा है, हो तो बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स रहा है, बट जब हम अलग अलग एंगल से देखते हैं, अलग अलग लोगों के थिंक से देखते हैं, सो वी गेट टू नो द डिफरेंट माइंड सेट. तो हम एज अ बायर देखते थे, बायर भी देखेंगे, एज अ कस्टमर भी देखेंगे, और एज अ अकाउंटेंट भी देखेंगे, एज अ वर्कर ऑफ अ कंपनी भी देखेंगे. तो थिंग्स चेंज डिफरेंटली. फॉर एग्जाम्पल, रामायण हुई थी, बट एक रामायण लिखी गई है जहाँ राम को सेंटर बनाया गया था, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन. तो सारी रामायण की स्टोरी अराउंड है राम के, और एक दूसरी रामायण की ही स्टोरी है जो कि सीता के बेसिस पे है, कि सीता के साथ क्या हुआ, उसकी फीलिंग्स क्या थी. सो इन सिमिलर वेज, जब हम यहाँ पे अकाउंटिंग पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि हम एज अ बिजनेस क्या चीज़ें रिकॉर्ड कर सकते हैं. तो मेरे पास तो दो प्राइजेस आएंगे, एक कॉस्ट भी होएगी, एक सेलिंग प्राइस भी होगी, तो भाई मैं किस पे रिकॉर्ड करूँ. सो वील बी टैकलिंग थिंग्स एंड व्यूइंग थिंग्स एंड गेटिंग द आंसर इन दिस सब्जेक्ट. सो इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग टू नो थिंग्स नाउ. सो स्टूडेंट्स, सबसे पहले डबल एंट्री का मतलब ये होता है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है, इट इज़ अ साइंटिफिक वे ऑफ प्रेजेंटिंग अकाउंट्स. एक साइंटिफिक वे है जहाँ पे बिजनेस की सारी चीज़ें हम डबल एंट्री सिस्टम में रिकॉर्ड करते हैं. तो डबल का मतलब होता है ड्यूल एस्पेक्ट. ड्यूल भी मतलब दो तरीके से हम एक ही चीज़ को डील करते हैं. जैसे कोई भी एक ट्रांजैक्शन हुई तो हम उसके दो एस्पेक्ट ज़रूर देखते हैं, एक गिविंग एस्पेक्ट और एक रिसीविंग एस्पेक्ट. रिसीविंग एस्पेक्ट को हम यहाँ पे डेबिट बोलते हैं और गिविंग एस्पेक्ट को हम यहाँ पे क्रेडिट बोलते हैं. तो ड्यूल एंट्री सिस्टम में हम जब भी किसी भी चीज़ को नोट डाउन करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, तो हम उसकी दोनों चीज़ें लिखेंगे, ना कि सिर्फ एक. सो वी एज्यूम दिस दैट एवरी ट्रांजैक्शन हैज़ टू एस्पेक्ट, एक डेबिट का और एक क्रेडिट का. सो इससे हमारे अकाउंट्स जो होते हैं वो हमेशा मैच करेंगे. सो दिस इज़ द साइंटिफिक वे एंड द ब्यूटी ऑफ अकाउंटिंग, कि हर चीज़ में कुछ आ रहा है और कुछ जा रहा है, तो हमें दोनों चीज़ें रिकॉर्ड करनी है. जबकि रिकॉर्डिंग का एक तरीका सिंगल एंट्री सिस्टम भी होता है, जहाँ पे सिर्फ हम एक एस्पेक्ट ही कवर अप करते हैं. हमारा ये चैप्टर है इसी बुक में, बट वो एक गलत अप्रोच थी, वो एक ट्रेडिशनल अप्रोच थी, उसकी वजह से काफ़ी कन्फ्यूजन रहती थी, एंड इट हैज़ मोर ऑफ लिमिटेशंस टॉकिंग अबाउट मोर देन द एडवांटेजेस. इट हैड मोर ऑफ लिमिटेशन एंड डिसएडवांटेजेस. सो वी गॉट विद दिस मेथड ऑफ डबल एंट्री बुक कीपिंग. सो नेक्स्ट चीज़ जो मैंने आपको बोली थी वो है कि ब्रांचेज ऑफ अकाउंटिंग होती है. देर आर वेरियस टाइप्स ऑफ अकाउंटिंग. जो बुक के ऊपर छपा हुआ है फाइनेंशियल अकाउंटिंग, उसका मतलब क्या होता है कि फाइनेंसेस को रिकॉर्ड करेंगे हम. फाइनेंसेस मतलब कि हमारा जो रिजल्ट है, प्रॉफिट है या लॉस है ड्यूरिंग अ सर्टेन स्पेसिफाइड पीरियड, कि एक साल में हमारा कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, और हमारे पास फाइनेंशियली कितने असेट्स हैं, कितनी लाइबिलिटीज़ हैं. जब हम वो रिकॉर्ड करते हैं तब हम उसे क्या कहते हैं, फाइनेंशियल अकाउंटिंग बोलते हैं. ओके. एंड जब हम दूसरी चीज़ एज अ प्रोड्यूसर अकाउंटिंग करते हैं, दैट मीन्स वी आर नॉट जस्ट इवन नॉट इवन सेलिंग, बट वी आर जस्ट मैन्युफैक्चरिंग थिंग्स, तब हम देखते हैं कि हमारे कुछ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन लगे हैं इस चीज़ को प्रोड्यूस करने में, और हर किसी को हमने उसके कॉस्ट भी दिए. फॉर एग्जांपल, लेबर लगी है तो उसको हमने वेजेस या सैलरी दी होंगी. अगर मैंने कहीं फैक्ट्री खरीदी थी तो मैंने उस पर रेंट दिया होगा. तो मेरी प्रोडक्शन में बहुत सारी कॉस्ट लगी है, तो मैं अपने प्रोडक्ट का क्या प्राइस सेट करूँ. सो फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ, जब हम सेलर की बात करते हैं या फिर हम प्रोड्यूसर की बात करते हैं, कि मैं अपने फर्म में जो भी प्रोडक्शन हो रही है उसका क्या प्राइस फिक्स करूं सो दैट आई कैन बी सक्सेसफुल, तो वो सब हम कॉस्ट अकाउंटिंग में पढ़ते हैं, जो कि बीकॉम ऑनर्स में हमारा सब्जेक्ट है. नेक्स्ट होती है मैनेजमेंट अकाउंटिंग. मैनेजमेंट अकाउंटिंग में का पर्पस ये होता है कि हम सिर्फ ये चेक करते हैं कि हमारी मैनेजमेंट
कितने अच्छी पॉलिसीज़ और डिसीजन मेकिंग कर रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे कि देर आर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स इन एवरी कंपनी और अ फर्म और अ बिजनेस ऐसे, सो वहाँ पे वो सारी डिपार्टमेंट्स कैसे कोऑर्डिनेटली वर्क कर रही है, एफिशिएंटली वर्क कर रही है, तो उनके प्राइसिंग डिसीजन क्या है, उनके कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है, सो वो सब हम मैनेजमेंट अकाउंटिंग में पढ़ते हैं कि हमें कितने फ़ंड बनाने हैं, कॉस्ट है, प्रॉफिट है, वो सब हम इन टोटल मैनेजमेंट अकाउंटिंग में पढ़ते हैं, विच इज़ ऑल्सो अ सब्जेक्ट इन योर बीकॉम ओनली। सो नाउ एट सो बी रिलैक्स, वी हैव टू जस्ट स्टडी अबाउट फाइनेंशियल अकाउंटिंग, दैट इज़ अ बेस फॉर एवरीथिंग। ओके, और भी तरह की अकाउंटिंग होती है। वन इज़ अगेन इन्फ्लेशन अकाउंटिंग। इन्फ्लेशन का मतलब होता है जो प्राइस राइज होते हैं विद इफ़ेक्ट ऑफ टाइम, हर साल कुछ प्राइस बढ़ते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, लास्ट ईयर मैं एक्स वाई जेड कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदती थी तो दुकानदार कहता है पहले इतने का मिलता था, अब इतने का हो गया, महंगाई बढ़ गई है मैडम, इन्फ्लेशन हो गया। सो इन्फ्लेशन अकाउंटिंग में हम यही देखते हैं कि प्राइस लेवल चेंज से मुझे कैसे कोप अप करना है एंड उसके अकॉर्डिंग मैं क्या अपना प्राइस सेट करूँगी। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरह की हमारी अकाउंटिंग होती है, दैट इज़ ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग, जिसमें हम ह्यूमन को सबसे इम्पॉर्टेंट रिसोर्स मानते हैं। लेट अस सपोज मेरे पास एक फैक्ट्री है और मेरे पास सारी प्लांट है, मशीनरी है, लैंड है, खूब पैसा है मेरे पास और मशीनरियाँ बहुत वेल इक्विप्ड हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, बट कैन यू टेल मी कि इफ़ देर इज़ नो ह्यूमन एज अ रिसोर्स कैन माई बिजनेस वर्क। सो ऐसे नो, स्विच ऑन करने के लिए भी मुझे एक इंसान तो चाहिए। सो ह्यूमन इज़ द बेस्ट रिसोर्स अवेलेबल, तो हम ह्यूमन को भी रिसोर्स मानने लग गए हैं और उनसे कैसे काम निकलवाना है, उसकी कितनी तनख्वाह रखनी है, उसको कितना काम करवाना है, हाउ मेनी नंबर ऑफ आवर्स शुड ही बी डेडिकेटेड ताकि वो ऑप्टिमली रिजल्ट दे, क्योंकि ज़्यादा काम करा दिया सो ही विल गेट फ्रस्ट्रेटेड, ही विल लीव और फिर एक और नया लाना पड़ेगा, उसको फिर से ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, फिर से सब सिखाना पड़ेगा, एंड इफ़ सो दैट इज़ लाइक ओवर यूटिलाइजेशन, उसकी वजह से भी हमें सफरिंग होएगी। और अगर मैं बात करूँ अंडर यूटिलाइज करके रखा हुआ है कि मैं उसको पे तो बहुत अच्छी कर रही हूँ एंड आई एम नॉट यूटिलाइजिंग माई ह्यूमन रिसोर्स, सो देन ऑल्सो इट्स अ लॉस फॉर मी। सो ह्यूमन रिसोर्स इज़ ऑल्सो अ वेरी इंटरेस्टिंग अकाउंटिंग जो अभी नहीं पढ़ रहे हम, वी आर ओनली फोकसिंग ऑन फाइनेंशियल अकाउंटिंग। स्टूडेंट्स, इफ़ आई टॉक अबाउट द डेफिनेशन ऑफ अकाउंटिंग देन यू कैन सी इट इज़ द साइंस ऑफ, देन आई हैव यूज्ड अ चार्ट विच इज़ अ फ्लो चार्ट विच इज़ गोइंग, इट स्टार्ट्स फ्रॉम रिकॉर्डिंग, देन क्लासिफाइंग, देन समराइजिंग, देन एनालाइजिंग, देन इंटरप्रिटेशन एंड देन The interpretation needs to be communicated. To whom? To the persons who must make decisions or form judgments. So, it is a very systematic process and it has each step. Each step needs to be followed to reach the final stage of accounting. So, now talking about some basic accounting terms. अभी तक आपने ये वर्ड्स कुछ कुछ सुन भी रखे थे और आपके लिए इनका मीनिंग बिल्कुल डिफरेंट था। आज हम इनका डबल मीनिंग देखेंगे, दैट मीन्स इसकी डबल साइड एंड एज अ अकाउंटिंग स्टूडेंट देखेंगे, ठीक है। सो द फर्स्ट वर्ड इज़ कैपिटल। कैपिटल आज से पहले देश की राजधानी लगती थी, बट नो, इट इज़ द इन्वेस्टमेंट मेड बाय द ओनर्स इन द बिजनेस एंड नेक्स्ट इज़ अ फॉर्मूला, सो वील गो इन डिटेल लेटर। सो हिंदी में बोलूँ तो बिजनेस में लगाया हुआ पैसा, इनिशियल इन्वेस्टमेंट, जो भी ओनर उसके पैसा लगाते हैं उसको मैं कैपिटल बोलती हूँ, ओके। नेक्स्ट टॉकिंग अबाउट द वर्ड ड्राइंग्स, ये भी सुना हुआ है, आज तक लगता था आर्ट में जो ड्राइंग करते हैं वो होता है, बट नो, अकाउंटिंग हैज़ अ डिफरेंट मीनिंग फॉर इट। इट सेज अमाउंट ऑफ कैश और अदर असेट्स withdrawn by the owner for its personal use is known as drawings. Now what does this mean? अगर business से उसका owner कोई भी पैसा या कोई भी चीज़ उठा के लेके जाता है अपने personal reasons के लिए, अपने personal use के लिए, तो वो business का पैसा business के लिए खर्च नहीं हुआ,
वो ओनर के लिए खर्च हुआ, और इसलिए बिजनेस बोलेगा कि ओनर ने ड्राइंग्स की हैं. सो इफ़ आई से मिस्टर राम, जिनका बिजनेस था एक कपड़े बनाने का, वो एक जोड़ी कपड़ा अपने घर पे ले गए और अपनी वाइफ को गिफ्ट कर देते हैं, तो देन दैट इज़ अ ड्राइंग्स फॉर दी बिजनेस. बिजनेस उसको रिकॉर्ड करेगा कि एक जोड़ी कपड़ा चला गया क्योंकि ड्राइंग्स हुई हैं. ओके, एंड नॉट दैट सेल हुई है.